मैं समझता हूँ काजी साहब जितना इन्लाइटेंड पोलिटिकल रिलीजियस लीडर पाकिस्तान में पैदा नहीं हुआ उसकी वजह यह है कि काजी साहब ने जमत इस्लामी को जो रिजिडली आइडियोलॉजिकल पार्टी थी उसको थोड़ी सी उसमें तब्दीली लाए और उसको रिलीजियस मेन स्ट्रीम पार्टी बनाने की कोशिश की ये इससे पहले नहीं था आइडियोलॉजी बहुत स्ट्रॉग होती थी और प्रैक्टिकल पॉलिटिक्स कम होती थी और काजी साहब ने जो मॉडल इख्तियार किया जिस रुख की तरफ वो जमात इस्लामी को ले जाना चाह रहे थे या लेके भी गए कुछ हद तक आ, वो वही वो, वो रुख है जो कि अब टर्की में फॉलो हो रहा है एक मेन स्ट्रीम रिलीजस पार्टी जो मॉडर्न भी हो और रिलीजस भी हो और सियासत भी करे तो ये बहुत मुश्किल कॉम्बिनेशन था और काजी साहब बहुत हद तक कामयाब भी हुए आ, मगर फिर मेरा ख़्याल है कि वो आइडियालॉजी वापस आ गई है जमत इस्लामी में फिर वो रिजिड हो गए तो इसलिए मेरी उनसे गुफ्तु भी रहती थी गपशप भी रहती थी प्यार मोहब्बत की बातें भी होती थी बड़े शरारती थे और सियासी तौर पर जब भी बात होती थी तो उनकी आंखों में एक चमक आ जाती थी एक बड़ी प्यार प्यारी सी मुस्कुराहट होती थी और बड़ी सार्काजम भी उनमें था और फिर मैंने उनकी एक दो इंटरव्यूज़ भी की थी और सबसे जो अहम बात मुझे याद है काजी साहब के बारे में वो ये थी कि 1999 में मेरे नून लीग हुकूमत थी नरमिया नवाज साहब थे उनके साथ इश्यूज हो गए तो उन्होंने हमारा पर्चा बंद कर दिया और फिर मुझे गिरफ़्तार कर लिया और कोई पर, सारे लाहौर में कोई प्रिंटिंग प्रेस हमारा पर्चा छापने के लिए तैयार नहीं थी फ्राइडे टाइम्स तो काजी साहब ने और ये फ़ैसला किया कि उन्होंने ऑफ़र किया मेरी अहलिया को कि अगर आपको चाहिए तो ये पर्चा हम अपनी प्रिंटिंग प्रेस में छाप देते हैं आपको और वो ज़ाहिर कलर की मशीनें नहीं थी उनके पास तो ब्लैक एंड वाइट पर्चा एक ही छपाया और वो काज़ी साहब ने और जमात इस्लामी की प्रेस ने वो छाप के दिया था तो देखिए जब मुश मुश्किल हो तो उस वक़्त कोई साथ दे हाँ खा कि वो आइडियोलॉजिकली फ़र्क था हमारा रास्ता भी और रुख भी आ, मगर आ, उन्होंने साथ दिया जमहूरी एक, एक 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 रुख इख्तियार करके और मुझे वो याद है आ, और उसके बाद फिर जाहिर है मैंने उनका बहुत शुक्रिया अदा भी किया और और दोस्ती भी एक फिर बन गई देखिए उनका मैंने अभी ज़िक्र किया इम्पैक्ट तो बहुत था जमात इस्लामी के ऊपर ख़ा वो पोलिटिकली uh, इतना बड़ा इम्पैक्ट नहीं कर सके क्योंकि फिर भी उन्हें वो एक रिजिड फ्रेमवर्क के अंदर काम करना था uh, मगर जो उनका जो पर्सनैलिटी थी बड़ी वो सॉफ्ट पर्सनैलिटी थी हालांकि सख्त बातें करते थे मगर सॉफ्ट तरीक़े के साथ करते थे और और उनकी उर्दू इतनी अच्छी थी कि हर बात को वो बड़े प्यारे तरीके के साथ इजहार कर सकते थे और सुनते भी थे वो ये भी सलाहियत तो बड़े कम लोगों में होती है स्पेशली सियासतदानों में वो सुनने के लिए तैयार नहीं होते बातें करने के लिए तैयार होते हैं तो वो बात सुनते थे जवाब देते थे और कभी कभी जब उन्हें मालूम होता था कि वो जो जवाब दे रहे हैं वो सेटिसफैक्ट्री नहीं है तो वो पता चलता था उनकी शक्ल से तो कि वो कि वो अब वो थोड़े से नोटी हो रहे हैं जिसे कहते हैं तो मुझे बड़ी बड़ी प्यारी यादें है और मैं समझता हूँ कि जमत इस्लामी को बहुत बड़ा नुकसान हुआ है उनकी पासिंग से आ, हमारी मुल्क को भी और कौम को भी उसकी वजह यह है कि जमत इस्लामी को मेन स्ट्रीम पार्टी अगर वो बन जाती आ, तो इसमें बड़ी कौम की खिदमत भी होती मगर वो नहीं बन सकी और काजी साहब हालांकि काफ़ी अरसा रहे आ, मगर फिर भी वो नहीं कामयाब नहीं हुए इस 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 मकसद में मगर मैं एक बात कहूँगा आपको याद होगा कि जब करप्शन के केसेस केसेस या इशूज़ चलते थे तो एक ज़माने में ये नारा लगा काजी आ गया जालमो दौड़ जाओ, भाग जाओ ख्याल करो, काजी आ गया। आ, और हालांकि ये ये मतलब है कि काजी साहब की पर्सनैलिटी जो थी वो वो ऐसी नहीं थी कि भाग जाओ काजी आ गया आ, मगर वो, आ, मगर वो भी नारे लगे उनके लिए क्योंकि वो एक असूली बात करते थे आ, तो मैं समझता हूँ कि जमात इस्लामी और रिलीजस पॉलिटिक्स में आ, मौलाना मुफ्ती महमूद के बाद आ, मेरा ख्याल है कि ही इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पोलिटिकल लीडर रिलीजस पोलिटिकल लीडर ऑफ द कंट्री हाँ वो एक दो दफ़ा मेरी इंटरव्यू हुई तो वो कुछ बातें होगी तो मैंने कुछ सख्त सवाल पूछ लिए तो काजी साहब थोड़े से मैंने देखा कि थोड़े से नाराज़ हो रहे हैं तो आ, और वो नज़र आ रहा था कि नाराज़गी तो फिर मैंने एक दो सख्त सवाल पूछे तो जिसमें फिर उन्होंने आगे से इंस्टेड ऑफ़ जवाब देने से उन्होंने जवाब नहीं दिया उन्होंने मेरे पे इल्ज़ाम लगा दिया कि आप तो अमेरिकन एजेंट हैं आप तो अमेरिका की ऐसे बात कर रहे हैं वैसे मैंने कहा नहीं कहा साहब झाती बात नहीं है मैंने एक सवाल पूछा है इसका जवाब मिलना चाहिए फिर उन्हें एकदम एहसास हो गया फिर वो उन्होंने कहा नहीं हाँ ठीक है तो फिर उन्होंने जवाब देने की कोशिश की मगर उसके बावजूद बड़ी दोस्ती थी और मैंने बाद में कहा मैंने कहा काये साहब आपने तो इल्ज़ाम लगा दिया तो हम तो मेरे पे कि मैं अमरीकन एजेंट हूँ ये अमरीकन ये तो इसराइल ऐसी बात करता है तो मैंने कहा अगर मैं आपको वापस ये जवाब देता प्रो अमेरिका आ, पार्टी जमात द बिकॉज अमेरिका का अलायंस था सऊदी अरेबिया के साथ तो उसकी वजह से जमात जमत वेरी सॉफ्ट ऑन अमेरिका और फिर जब जिहाद हुई अफगानिस्तान में तो जमात इस्लामी वॉज अ पार्टनर इन दैट जिहाद और वो सारी सी आई ए ने फंडिंग की थी तो मैंने ये बात की तो हंस पड़े फिर कहने लगे अच्छा चले छोड़े इस बात को बिल्कुल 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 उसकी वजह यह है कि जो भी फॉरेन रिपोर्टर्स यहाँ पाकिस्तान में आते थे एडिटर्स आते थे तो सबसे पहले मुझे मेरे से मेरे से वो मुलाकात होती थी तो वहाँ वो पूछते थे अच्छा किस किस को मिलना चाहिए हमें कौन से सियासी लीडर्स हैं जिनसे हमें मुलाकात करनी चाहिए और मैं हमेशा सबसे पहले काजिर साहब का नाम लेता था फिर वो कहते थे अच्छा आपको मिला सकते हैं काजिर साहब के साथ तो फिर मैं फ़ोन करता था तो काज साहब मुझे हमेशा कहते थे हाँ बिल्कुल और मैं हमेशा उनके साथ फिर रिपोर्टर्स के साथ जो थे या एडिटर्स होते थे साथ भी जा जाता था या कभी कभी उनको भिजवा भी देते थे काजिर साहब ने हमेशा अकोमोडेट किया और हमेशा जब वो वापस आए मिल इंटरव्यू करके तो मैंने उनसे हमेशा पूछा अच्छा आप बताएं कैसी रही इंटरव्यू तो हमेशा बड़ी तारीफ़ करते थे काज साहब की कि बड़े प्यार के साथ बड़े पेशेंस के साथ उन्होंने सब सवालों के जवाब दिए और हमेशा हर बंदा आके कहता बड़े रीज़नेबल आदमी है बड़े रीज़नेबल आदमी है क्योंकि उनका जो गुफ्तु का तरीका था वो बड़ा फ्रेंडली था और हालांकि बड़ी कड़वी बातें कर जाते थे उसमें मैंने किसी से भी कोई बुरा लफ्स उनके बारे में नहीं सुना हमेशा अच्छी बातें सुनते थे क्योंकि पर्सनैलिटी ऐसी थी हालांकि जमत इस्लामी के लीडर्स बड़े कड़वे भी रहे हैं सख्त भी रहे हैं ड्राई पर्सनैलिटीज़ भी थी आ, काजी साहब मुस्कराते भी थे डिग्निटी भी बहुत थी काजी साहब की और लोग बड़ी इज़्ज़त भी करते थे